अरे अरे बाप रे बाप, आज तो आखिर बाहर कहीं घूमने चलती हूँ। लेकिन मम्मी रे मम्मी, ये क्या? ये जमीन पर क्या चीज जा रही है? चलो जल्दी से इसे देखती हूँ। अरे बाप रे बाप, ये तो किसी गाड़ी का आधा हिस्सा है। चलो अब जल्दी से इसका बाकी हिस्सा ढूंढती हूँ। अरे बाप रे, ये तो बस एक डिब्बा है और यहाँ भी एक डिब्बा पड़ा है। लेकिन उस गाड़ी का आधा हिस्सा गया तो गया कहाँ? अरे बाबा रे बाबा, वो रहा उस गाड़ी का हिस्सा। चलो अब जल्दी से इसे इस गैजेट की मदद से उठाती हूँ। अरे बाप रे बाप, ये नालायक गैजेट तो इसके साथ नीचे ही गिर गया। अब तो इसे इस बेलचे की मदद से उठाना पड़ेगा। अरे बाप रे बाप, इसे भी काम नहीं बन रहा। अब तो आखिरकार इस झाड़ू की मदद से ही इसे उठाने की कोशिश करती हूँ, ये जरूर काम करेगा। अरे बाप रे बाप, आखिरकार ये इसके साथ चिपक ही गया। चलो अब इसे ऊपर खींचती हूँ। अब आखिर इसका ऊपर वाला हिस्सा इसके साथ जोड़ देती हूँ। अरे मम्मी रे मम्मी, आखिर मैंने ये वैन ठीक कर ही दी। चलो अब इस पर ये पार्सल रखकर इसे डिलीवर करने जाती हूँ।